वेलकम, नमस्कार। आज इस वीडियो में हम क्लासिक स्मार्ट फार्म ट्रैक चैंपियन वैल्यू मैक्स ट्रैक्टर को देख रहे हैं, जिसका दमदार 41 हॉर्स पावर का इंजन है। इसी के साथ यह इस सीरीज़ के ट्रैक्टर में बेस्ट हैं परफॉर्मेंस में। इसमें नंबर ऑफ सिलेंडर 3 है। सामान्य नॉर्मल किसानों के लिए यह एक प्रकार से वरदान है। फार्म ट्रैक की ओर से हेडलाइट्स गजब के दे रखे हैं। इसी के साथ हम इसको XP41 भी कहते हैं। यह चैंपियन सीरीज का ट्रैक्टर है, जैसा कि हम जानते हैं। अब मैं आपको इसके फ्रंट के टायर दिखा दूं। फ्रंट के टायर है 6/16 के। पीछे का जो टायर है वो 13.628 के हैं, जो कि इसको अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करवाते हैं। अब हम इसको ऊपर से देख लेते हैं। इसके नंबर ऑफ गियर देखिए। यह इसका शानदार स्पीडोमीटर, जिसमें अधिकतम स्पीड 25 का दे रखा है। यह इसका हीटिंग मीटर, यह इसका हावर्स मीटर। इसी के साथ इसमें यहाँ पर देखिए साइड में चार्जिंग का ऑप्शन दे रखा है, यानी किसान भाई अपने मोबाइल फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। ये इंडिकेटर के बटन्स जो कि काफ़ी अच्छे हैं। इसी के साथ देखिए ये ज़बरदस्त डिज़ाइन किए हुए हैं। अब इसके नंबर ऑफ गियर देख लें। नंबर ऑफ गियर इसमें 5 हैं, जिसमें 4 फॉरवर्ड के लिए, 1 रिवर्स गियर। वैसे ही सेम ही लगते हैं जैसे कि सामान्य फार्म ट्रैक्टर के लगते हैं। इसमें ये लो हाई वाला गियर, यानी अपना छोटे वाला गियर, ये अपना PTO, ये स्टायरिंग भी इसका काफ़ी अच्छा है। हालांकि उतना स्मार्ट नहीं जितना कि फार्म ट्रैक 60 का आता है, फिर भी काफ़ी अच्छा है। ये इस तरफ अपने पोजीशन लीवर और ड्राफ्ट लीवर, ये इसका हैंड ब्रेक लॉक है। सर्वप्रथम हम ब्रेक को प्रेस करेंगे, उसके बाद इसको लॉक कर देंगे। लेकिन ध्यान रखेंगे कि इससे पहले हमें दोनों ब्रेक को एक साथ कंबाइन करना होगा। इसके लिए ब्रेक लॉक अप्लाई करेंगे, ब्रेक को कंबाइन करने वाला। ये इसका पैर वाला एक्सीलरेशन, इसी के ये हाथ वाला एक्सीलरेशन। तो इस वीडियो में दोस्तों हमने फार्म ट्रैक XP41 ट्रैक्टर को देखा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, ताकि मैं आपको इस प्रकार के और वीडियोस प्रोवाइड करवा सकूं। मैं सुरेंद्र क्लियर आपको कंटिन्यूअसली इस प्रकार के वीडियोस प्रोवाइड करवाता रहता हूं। धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा। हमारे वीडियो को शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ, और हमें सजेस्ट भी करें कि हमारे आगे के वीडियो किस प्रकार के होने चाहिए, ताकि हम इस पर और कार्य कर सकें।